आपने आज तक तो रेलवे को देखा ही होगा, लेकिन आपने आज तक ऐसा रेलवे कभी भी नहीं देखा होगा जो कि एक शिप पे सवार होकर के समुद्र को पार करती है। डोंट वरी, मैं आपको बताता हूँ। ये रास्ता जो है वो है जर्मनी से डेनमार्क के बीच में, जो जिसपे कि क्या होता है कि छोटा सा समुद्र का पार्ट आता है जिसपे कि शिप पर चढ़ा करके ट्रेन को पार कराया जाता है। क्या आपको इससे प्लस इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में पता था? चैट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। उसी तरह के अमेजिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा।